दोस्तों मुझे लग रहा है कि आज मैं क्या करूँगा, तो मैं MK से स्नाइपिंग करने वाला हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो चलिए हम गेम स्टार्ट करते हैं, जैसे कि हमने कर दिया है। चलिए बाइक लेते हैं, आगे ही चलते हैं। अब क्या करेंगे, हम भी हमारा काम धाम तो यही बचा है। अब उतर जाते हैं। चलिए किसको मारे, हमें लगता है कंट्रोल सही नहीं है इसमें हमारे। उड़ा दूंगा वैसे। एयर ड्रॉप के लिए कुछ अच्छा मिलेगा, चलो अच्छी बात है। चलिए ठीक है, देखते हैं अब आगे। चलिए इस घर के अंदर देखते हैं। चलिए कुछ है तो सही है, वरना बेकार है सब कुछ। आदमी मिल गया, मारूंगा मैं। ओहो शिट, it is gone, we are dead. No, we have a chance, we can win, we can win, we can win this match. चलो चला जाए अपना काम धाम। यो उला ला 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 ले यो, उला ला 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 ले यो। चलिए देखते हैं कौन पागल है जो यहाँ पे आया है। अगर होगा तो उसे मैं टपका दूंगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। मुझे तो कोई नहीं करा। यहाँ पे कोई है नहीं है। बाहर देखते हैं, कोई नहीं दिखा हमें बाहर। ऊपर है कोई शायद से। उड़ा दो कोई। 5 को हमने 5 किल तो ऐसे ही ले ली। कौन मार रहा है? वो बराबर ये रहा। उड़ा दिया हमने इसको डिस्को। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब क्या करें? अरे लाइव जा रही है। क्या करें? चलिए बाहर चले गए हम लोग। ग्रीनेड। चलिए we are the boss man, no one is the best. ये मारा मैंने से। वो रहा, मारूंगा मैं इसे। मार के इसके शिकंजा का शिकार कर दिया। एक और ये रहा। बड़ा सोच रहा है कि मैं ये खड़ूंगा, लूट लूंगा। इसका ही लूट लिया। इसका लूट पे मैंने टूट मारा। इसके लूट पे टूट गया, पर मैंने इसका लूट नहीं लिया क्योंकि मेरे दिमाग में चल रहा था। वो देखो यही चलता है। पे कोई हो सकता है, पर शायद बुरा मेरा। ये देखो कहाँ कितनी तेज भाग गया। लग रहा है कौन सी इसकी रेस छूट रही है। अब देखेगा अरे पीछे कौन है। This is the one who has meant us. हम जीतेंगे। We are winning, man. You can't lose, don't lose, man. Don't lose. हम हारेंगे तो नहीं, मुझे ऐसा लगता नहीं है कि हम हारेंगे इस स्पीड में। थोड़ी और लूट मिल जाए तो मज़ा आ जाए। सब कुछ गंदा है। ऊपर कोई है ना? कोई है ना, कोई नहीं है ऊपर तो कोई नहीं है। पर देख सकते हैं एक बार ट्राई में क्या जा रहा है। तो नहीं है, कोई भी नहीं है। ये रहा बेटा, बच्चा मैं अभी, वरना मैं अभी टपका था। ग्रीन। ओ भाई क्या जंप लगाई है। मैं ओलंपिक्स में जाऊंगा।
हा हा हा। ये क्या है? इसमें क्या मजा आया? इसमें तो कुछ भी नहीं हुआ मेरा। पागल हो गया मैं। चलिए दोस्तों, फिर हम देखते हैं आगे। वो रहा एक बंदा। हमने वो फेंका बंदे पे। हमने उसे मार तो दिया था। अगर वो वहाँ पे रहता तो वो मर जाता उसने भी तो। इतना तो कोई नहीं सह सकता जितना वो सहा। मार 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 इसे, मार मार मार। चलो चलो जल्दी लूटो लूटो। कुछ है नहीं इसके पास ज़्यादा। अच्छा क्या है इसके पास जो लूटूंगा इसको? प्लेन थी और वो क्या है? अबे तेरी ये ड्रम मुझ पे टपक गया मुझे लगा। चलो कुछ तो दिया है या छोड़ दिया। अच्छा मुझे लगा आदमी में से उड़ाने जा रहा था, पर ये तो एक एयर ड्रॉप है। ड्रॉप छोड़ा, गाड़ी ड्रॉप का नाम लिया और गाड़ी आदमी हाथ से। ओ भाई साहब कितनी स्पीड में भाग रहा है। सब पता नहीं कहाँ के जीतने जा रहे हैं। मज़ा आ गया। लाइफ तो लल्लन टॉप है, लल्लन टॉप। अब मुड़ा अब भाई। ठुक गया रे, ठुक गया रे। मैं तो ठुक गया ठुक गया ठुक गया ठुक गया ठुक गया ठुक गया। मैं तो ठुक गया ठुक गया। मैं तो ठुक गया ठुक गया ठुक गया। ओए होए मैं तो ठुक गया ठुक गया ठुक गया ठुक गया ठुक गया। ओए होए ओए मैं तो ठुक गया ठुक गया ठुक गया। वो बच गया। मैं अभी क्यों आ रहा हूँ? अब गाने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। वो तो बात बीत गई बहुत पहले। ओ भाई साहब कौन है ये? थोड़ा उड़ा दो मार से। मुझे कफ है इसलिए थोड़ा वो मत करना। वो देखो आ रही है रे। अगर हम इसके पीछे गए तो वो हमारी लाइफ टपका देगा। चांसेस ये भी है कि हम भी टपकेंगे। उड़ा उड़ा। वो वैसे तो नॉकआउट है पर मैंने उसे उड़ा दिया क्योंकि हमें बड़ा मज़ा आता है पागलपंती करने में। यू नो ना। रेस तो आ रही है। गुरप्रीत शिप को सिंह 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 या शिप मुझे नहीं पता। कोई उड़ा रहा है। अच्छा नहीं वो बंदा है। चिकन बिना बिना चिकन डिनर वी वांट मैच वी वांट